हेलो दोस्तों, मैं JCB भाई। हमारे रोड का वर्क वापस स्टार्ट हो चुका है और गांव के पोर्शन में सीसी रोड है तो वार्डनिंग चल रही है अभी। ऊपर वायर आ रहे हैं लाइट के। सरौली मोड़ टू राजमहल रोड है ये, बिसलपुर वाला सेकंड पार्ट। वन साइड कंप्लीट होने के बाद में दूसरी साइड हम चालू करेंगे हमारी वार्डनिंग। ये डीवीएम हटा के डिसमेंटलिंग करके डब्ल्यूएम वगैरह होगा।